अजीबोगरीब पक्षियों की कुछ अजीबोगरीब आवाज है। तो यह है शूबिल, जिसका मुंह तो जूते जैसा है पर इसकी आवाज एकदम मशीन गन जैसी है। और यह है कीवी, जिसकी आवाज डायनासोर जैसी लगती है। और यह है लैम्बर्ट, जो हर तरह की आवाज को निकाल सकती है। अब लास्ट में है लून, जो डरावनी मूवीज के अंदर साउंड इफेक्ट देने जाती है।